नमस्कार दोस्तों, मैं अभिजीत आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल मास्टरमाइंड टेक में। दोस्तों आज हमारे पास BMW X1 है और इसमें प्रॉब्लम ये है, जब हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा ऐसा नॉइज़ करती है गाड़ी, ऐसा खड़खड़ खड़खड़ खड़खड़ा ऐसा आवाज़ करती है। और जब एसी चालू करते हैं ना तो वो आवाज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये प्रॉब्लम जो है असल में, एक तो अल्टरनेटर नॉइज़ करता है, इसके बाद हमारा जो एसी का कंप्रेसर है वो नॉइज़ करता है, इसके बाद ये आइडलर पूरी और एक टेंशनर है और एक वाटर पंप है, ये नॉइज़ कर सकते हैं। तो ये चेक करते हैं सबसे पहले कैसे नॉइज़ करते हैं और किस तरह चेक करते हैं, ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। अभी आप सुन सकते हो किस तरह गाड़ी नॉइज़ कर रही है, देखो। ये जो नॉइज़ होता है असल में किस चीज़ का है ये देखने के लिए, देखो अल्टरनेटर है, उस पर मैं हाथ लगा सकता हूँ। हाथ लगाने के बाद महसूस होता है वाइब्रेशन। अगर हाथ नहीं लगा सकता तो ये ऐसा स्क्रू ड्राइवर लेना है और टच करके देखना है वाइब्रेशन आ रहा है क्या। इसमें देखो वाइब्रेशन नहीं आ रहा है, अल्टरनेटर में भी वाइब्रेशन नहीं आ रहा है, ये आइडलर पूरी है उसमें भी देख रहा हूँ मैं, वाइब्रेशन नहीं आ रहा है। और जो हमारा टेंशनर है, ये देखो ये टेंशनर है, उस पर मैं हाथ रखता हूँ तो इसमें बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन आ रहा है, ये देखो। तो हमारा जो टेंशनर है वही वाइब्रेट कर रहा है। तो अभी मैंने छोटा सा तरीका बताया आपको स्क्रू ड्राइवर लगा के कैसे चेक करते हैं। तो ये हमारा जो टेंशनर है वही ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है और दिख भी रहा है कि वो वाइब्रेट होता है, कैमरा में इतना आपने नोटिस नहीं किया होगा। तो अभी ये जो टेंशनर है ये निकालने के बाद हम चालू करके देखते हैं कि ये जो नॉइस है वो गया या नहीं गया। तो अभी ये निकालते कैसे है वो भी मैं दिखाता हूँ आपको। तो इसमें 16 नंबर का पाना लगता है, ऐसे पूरा टेंशन से दबाना है और एक साइड से बेल्ट आपको छुड़ा के लेना है प्रॉपरली। ये देखो बेल्ट हमने छुड़ा के लिया और जो मेन पुली है ना उससे बेल्ट हमें निकाल के लेना है। और अभी गाड़ी चालू करनी है और अभी देखना है कितना नॉइस आ रहा है। तो इससे कंफर्म हो जाएगा कि ये जो हमारा टेंशनर है उसका नॉइस है या दूसरी किसी चीज़ का नॉइस है। तो अभी बेल्ट देखो मैंने बाहर ही निकाल दिया पूरा, ठीक है। तो ये पुली घुमा के देखोगे ना आप तो भी आपको पता चलता है ये पुली भी नॉइस कर रही है, ये देखो, ठीक है। अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, अभी देखो नॉइस है या चला गया है। नॉइस देखो पूरी तरह गायब हो गया, मतलब अभी ज़रा भी नॉइस नहीं है। जो भी इंजन का नॉइस है वही नॉइस आ रहा है। तो अभी हमें कंफर्म हो गया है कि हमारी टेंशनर पुली है उसी का प्रॉब्लम है। देखो ये नीचे ही ये टेंशनर है, उसके ऊपर आइडलर है। तो आइडलर की कैप निकाल दी, क्योंकि टेंशनर निकालने के लिए सबसे पहले आइडलर निकालना होता है। ये देखो इसमें T50 का टूल लगता है, ठीक है। तो उससे हम पहले आइडलर निकालेंगे और एसी के जो ये कूलेंट के जो होस पाइप है वो हमने निकाल दिए ताकि प्रॉपरली जगह मिले। नहीं तो होस पाइप वगैरह बीच में आते हैं, ये टूट सकते हैं क्योंकि फाइबर के पार्ट होते हैं बहुत से। तो इसमें काम करते समय क्या है, कूलेंट वगैरह छोड़ना पड़े, थोड़ा ज़्यादा काम पड़े तो भी कुछ टेंशन नहीं, लेकिन एकदम अच्छे से जगह बना के काम करना है इसमें। नहीं तो इसके पार्ट होते हैं टूट फूट जाते हैं और मिलते भी नहीं है बहुत से पार्ट जल्दी, तो ये दिक्कत होती है इसमें, ठीक है। ये निकल दिया और अभी बीच में देखो ये T50 नंबर का एक बोल्ट है, ये निकालना है। ये देखो ये बोल्ट जैसे निकल जाता है तो हमारा जो टेंशनर है पूरा का पूरा बाहर आ जाता है। ये देखो ये निकाल रहा हूँ मैं पूरा। देखो बहुत लंबा होता है बोल्ट। जैसे मैंने बोल्ट निकाल दिया, ये पूरी हमारी टेक्निकल की असेंबली है, ये बाहर आ गई। अभी देखो ये जो टेंशनर है, ये अभी देखो इसकी जो पुली है उसका बेरिंग भी आवाज़ कर रहा है और इसमें देखो आवाज़ आ रहा है। जैसे मैं नीचे ऐसा पटकता हूँ ना तो स्प्रिंग वगैरह इसकी आवाज़ कर रही है और इधर भी ये प्ले आ गया है इसमें, तो इसके लिए ये आवाज़ कर रहा है। देखो ये नया टेंशनर हमने मंगाया है। तो ये हमने मंगाया बुडमू से। बुडमू एक ऐसा ऐप है जिस ऐप की मदद से आप घर बैठे बैठे किसी भी कार का कोई भी स्पेयर पार्ट मंगा सकते हैं। इस ऐप पे आपको कई सारे फीचर मिल जाते हैं, जैसे कि आप आपके कार का OEM कैटलॉग देख सकते हो, उसमें कौन सा पार्ट किधर लगा है, उसका पार्ट नंबर क्या है, उसकी प्राइस क्या है, ये देख सकते हो। और आपको चाहे तो परचेस कर सकते हो। परचेस करने के बाद मोस्टली पार्ट आपको 5 दिन के अंदर डिलीवर हो जाते हैं। डिलीवर हो जाने के बाद भी वो पार्ट आपको नहीं चाहिए तो 10 दिन के अंदर उसको रिटर्न करके अपना रिफंड भी ले सकते हो। तो बुडमू पे ढेर सारे स्पेयर पार्ट अवेलेबल हो जाते हैं, जैसे कि आपको कंपनी का प्योर जेन्युइन चाहिए
तो जेन्युइन पार्ट भी मिल जाते हैं। इसके साथ ही साथ OEM चाहिए, OES स्पेयर पार्ट चाहिए तो वो भी स्पेयर पार्ट आपको पुडमो पे इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। पुडमो की लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, इनकी वेबसाइट भी है, उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। ये जो नया टेंशनर है ये इसको हम मिटाने वाले हैं। ये देखो इधर एक ये मतलब लॉक होता है और इधर भी एक होल होता है, ठीक है। तो होल टू होल ये ऐसा मैच करना है, मतलब ऐसा कैसा भी रख के टाइट करोगे तो टूट जाएगा ये। तो एकदम प्रॉपरली आपको मैच करके लेना पड़ता है। ये देखो ये अभी प्रॉपरली मैच हो गया। और अभी इसका जो बोल्ट है ये मैं इसमें डाल देता हूँ और टाइट कर देता हूँ। ये देखो अभी प्रॉपरली ये बैठ गया। ऐसे ही पकड़ के ये जो बोल्ट है वो पूरी तरह टाइट कर लेता हूँ मैं। अभी देखो टेंशनर प्रॉपरली बैठ गया। अभी ये जो आइडलर है हमारा एकदम ओके था, तो आइडलर हमने वही रखा है। तो ये भी हमें टाइट करके लेना है और इसकी कैप है ऊपर की वो ऊपर लगा देनी है। देखो बेल्ट एकदम प्रॉपरली चढ़ा दिया। बेल्ट देखो यहाँ से जाके ये वाटर पंप से टेंशनर में आके मेन पुली से ऐसे जाके पावर स्टीयरिंग पंप से जाके उल्टा आता है एसी कंप्रेसर में और अल्टरनेटर से जाते आइडलर तक आता है। तो इस तरीके से ये बेल्ट चढ़ता है BMW X1 का। और अभी ये जो पिन है वो सिर्फ आपको खींचनी है। तो ये देखो पिन खींच दी मैंने तो टेंशनर हमारा एकदम प्रॉपरली बैठ गया। और अभी मैं आपको गाड़ी चालू करके दिखाता हूँ। कूलेंट पंप लगाता हूँ, कूलेंट डाल के मैं गाड़ी आपको चालू करके दिखाता हूँ। अभी देखो सारी फिटिंग कर दी और टेंशनर भी देख सकते हो नया एकदम प्रॉपरली काम कर रहा है। और अभी नॉइज़ देखो, नॉइज़ पूरा ख़त्म हो गया है। ये सिर्फ इंजन का नॉइज़ आ रहा है, बाकी खड़खड़ आवाज़ आ रहा था ना तो पूरा ख़त्म हो गया है। AC भी चालू है देखो। तो इस तरीके से हमारा जो काम है एकदम प्रॉपर हो गया और अभी गाड़ी है हमारी पूरी नॉइज़ फ्री हो गई है। तो इस तरीके से आपकी कार में अगर बेल्ट से कुछ आवाज़ आ रही है, टेंशनर से आवाज़ आ रही है तो इस तरीके से चेक और रिपेयर कर सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ ये वीडियो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और आप नए हो, आपने हमारे चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही नई वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ।